नहीं भैया नहीं, प्लीज रहने दीजिए। हाँ हाँ, इससे आगे भी बोलो, जिंदा चोरी हो रही है आंखों के सामने। डायलॉग भूल गया। रुकिए सर, जाने दीजिए सर, वो रोज हम गरीबों का पैसा छीन के चले जाते हैं। अगर वो हर दिन पैसे छीनकर भाग ही जाता है तो तुम हर दिन इधर बैठते ही क्यों हो पकोड़े तलने के लिए? सही पकड़े हैं। जाने दो बेटा, वो सब चोर है, हम कर ही क्या सकते हैं। हम कर ही क्या सकते हैं? मुझको लगाता है ये सारी इमोशनल बातें सुन के भाई के अंदर का सिंघम जागृत हो जाएगा, लेकिन नहीं, हम कर ही क्या सकते हैं? ये बंदूक के मेलों में गुब्बारे फोड़ने के लिए रख रखी है। खत्म।